It's Priyam and you are watching Tech Bro। गाइस आप मेरा वीडियो में काफी अच्छा साथ दे रहे हैं और बहुत अच्छा रिस्पांस मुझे मिल रहा है, तो मैं बहुत खुश हूँ। इसी खुशी में मैं आपको एक बॉट की ईयरफोन्स का गिव अवे करना चाहता हूँ। तो इस गिव अवे में भाग लेने के लिए आप वीडियो के अंदर कमेंट करें और जिसका भी कमेंट मुझे अच्छा लगे उसको मैं गिव अवे कर दूंगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आ जाएगा। गाइस ये बॉट की ईयरफोन है, एकदम ब्रांड न्यू, फिर ये रेड कलर की ईयरफोन है। मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं रेड कलर की बेस वाली ईयरफोन्स हैं, काफी अच्छी ईयरफोन्स हैं। एक छोटा सा गिव अवे होगा मेरी साइड से, बट आपको अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक जरूर करना और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक यू फॉर वॉचिंग टेक प्रो।